What's up guys, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS Astrology on YouTube channel। हमारी मान्यताओं के हिसाब से पशु पक्षी जानवर इन सबको भोजन देना, खाना खिलाना बहुत ही प्रभावशाली माना गया है और इसका जो प्रभाव है वो देखने को भी मिलता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हम कोई भी दान कर रहे हैं, किसी को खाना खिला रहे हैं, तो हम पहले तो फ़ायदे के बारे में ना सोचें। लेकिन ज़्यादातर ये चीज़ देखी गई है कि अगर आप कुछ भी दान धर्म कुछ भी कर रहे हो तो वहाँ कहीं ना कहीं आप फ़ायदा देखते हो, या किसी को कुछ खिला रहे हो तो वहाँ भी आप कहीं ना कहीं फ़ायदा देखोगे कि भगवान हमारे साथ कुछ अच्छा कर दे, ये कर दे, वो कर दे, हमारे जो रुके हुए काम है वो निकल जाएँ। तो कोई बात नहीं, अगर आप उन चीज़ों के थ्रू भी अगर चीज़ों को समझना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो कुत्ते को अगर हम भोजन देते हैं, कुत्ते को अगर हम खाना खिलाते हैं, तो कुत्ता जो है वो भैरव की सवारी है। भैरव यानी भय, यानी डर, शत्रु का डर है, बीमारी का डर है, कोई भी डर, किसी भी प्रकार का डर, कोई भी भय जिससे आपको परेशानी हो रही है, जिससे आप भयभीत हैं, अगर कुत्ते को आप अगर भोजन देते हैं तो वो जो भय है वो खत्म होगा। यानी जिससे आपको भय लग रहा है वो चीज़ आपसे दूर हो जाएगी। गाय को अगर हम भोजन देते हैं, गाय जो है वो समृद्धि का कारक मानी जाती है। हमारे हिंदू समाज में गाय को देवी का रूप माना जाता है और गाय की हम लोग पूजा भी करते हैं। गाय शुक्र का पशु है। शुक्र यानी संपत्ति, धन, वैभव, विलासिता, नगद, जितने भी जो पैसा होता है, कैश जो पैसा होता है, वो सब शुक्र से देखा जाता है। तो अगर हम गाय की सेवा करते हैं तो पहले तो ये बोला जाता है कि गाय की सेवा से आपको स्वर्ग लोक की प्राप्ति होती है और तमाम जितने भी जो देवी देवता हैं उनका आशीर्वाद आपको मिलता है। सुख और समृद्धि का विकास होता है घर के अंदर, और दूसरा आप धनवान बनते हैं। अगर घर के अंदर अगर आपके दरिद्रता है, अगर पैसे की दिक्कत है, तो गाय की सेवा से ये जो दरिद्रता है आपकी कम हो सकती है। कौवे को हम खाना देते हैं। मॉर्निंग में आपने देखा होगा कि कुछ लोग रोटियां लेके जाते हैं और छोटा छोटा उसको तोड़ते हैं, कौवे को खिला देते हैं, या कोई और भी जो चीज़ें खिलाते हैं कौवे को। तो कौवे से क्या होता है? देखिए, कौवे को जब हम भोजन देते हैं तो वो जो भोजन है वो हमारे पितरों के पास जाता है। यानी जो हमने कौवे को भोजन दिया, वो जो भोजन है वो पितरों को जाके मिला, हमारे पितरों को मिला। अब पितरों को भोजन देने से फ़ायदा क्या? पितर हमारी लाइफ में क्या कर सकते हैं? देखिए, पितर हमारी लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हैं। आपने ऐसी ऐसी चीज़ें देखी होंगी जिसका आपको ये नहीं पता कि ये जो चीज़ें हमारे साथ घट रही हैं ये कैसे घट, और इस चीज़ के पीछे कौन है जो हमारे साथ ये जो परेशानी आ रही है। मान लो किसी का डाइवोर्स हो रहा है, मान लो किसी घर में बच्चा नहीं हो रहा है, या घर में आग लग जाती है, या घर में कोई बीमार है, ठीक है ना, या घर में किसी की मृत्यु हो जाती है और आपको चीज़ों का समझ में नहीं आ रहा कि ये चीज़ें कैसे हो रही हैं, तो ये सब पितृ दोष के लक्षण हैं। अगर मान लीजिए किसी के ऊपर कोर्ट केस हो गया, किसी को जेल हो गई, किसी को फांसी हो गई, तो ये सब पितृदोष के लक्षण माने जाते हैं। तो अगर आपकी कुंडली में पितृदोष है, तो अगर आप कौवे को अगर भोजन देते हैं तो जो पितरों का जो प्रकोप है वो आपके ऊपर से कम होता है। तो कौवे को अगर हम खाना खिलाते हैं तो पितृदोष की शांति होती है, यानी जो हमारे पितर हैं वो हमारे फेवर में आ जाते हैं। चींटियों को हम भोजन देते हैं। चींटियों को आपने देखा होगा कि आटा डालते हैं, चीनी का जो वो क्या कहते हैं उसको, बूरा जो होता है, बूरा डाला जाता है चींटियों के लिए। तो चींटियों को भोजन देने से होता क्या है? देखिए, चींटियों को जब आप भोजन देते हैं तो आपका कर्जा जो है वो ख़त्म होता है। चींटियों को खाना खिलाने से जो आपके ऊपर जो कर्ज चढ़ा हुआ है वो ख़त्म होता है, और कोई भी आप काम कर रहे हैं उस काम के अंदर स्थिरता आती है। यानी कोई भी अगर आपने बिजनेस किया और उसमें घाटा हो गया, नौकरी किया, बाद में आपको सैलरी नहीं मिली, या सैलरी मिली तो वो सैलरी आपकी खर्च हो गई, तो किसी भी तरीके से जो आपकी इनकम है वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रही है, आपका जो काम है वो स्टेबल नहीं हो पा रहा है। तो चींटियों को जब हम भोजन देते हैं, चींटियों को जब हम खाना देते हैं, तो उससे क्या होता है, हमारे काम के अंदर स्थिरता आती है और जो हमारा कर्ज है वो भी खत्म होता है। जब आपकी इनकम होगी, नेचुरल सी बात है कि आपका कर्जा भी खत्म होगा। पक्षियों को हम भोजन देते हैं। पक्षियों को आपने देखा होगा कि कुछ लोग जाते हैं कि दाना खिलाते हैं, कबूतरों को दाना खिला दिया, या और भी जो छोटे मोटे जितने भी पक्षी हैं उनको दाना खिलाया जाता है, फीड किया जाता है। तो पक्षियों को दाना खिलाने से क्या होता है?
पक्षी जो है वो बुध का कारक माने जाते हैं। पक्षी जो है वो बुध का कारक माने जाते हैं और बुध का संबंध है बिजनेस से, व्यापार से और आपकी बुद्धि से। तो पक्षी को अगर आप भोजन देते हैं तो उससे जो आपका व्यापार है उसमें तरक्की आती है, आपके बिजनेस में तरक्की आती है, आपके काम धंधे में तरक्की आती है। दूसरा, आपकी बुद्धि का विकास होता है। बुद्धि के विकास होने से क्या है कि सामाजिक स्तर जो है वो आपका बढ़ता है, समाज में आपकी वैल्यू बढ़ती है कि आप एक बुद्धिमान इंसान हैं, आप बातों को बहुत सोच समझ के करते हैं। तो ये सब बुद्धि जो है ये बुध के द्वारा आपको मिलती है। यानी अगर आप पक्षी को, कबूतर को या कोई भी पक्षी को अगर आप भोजन खिलाते हैं तो उससे आपका बुध मजबूत होता है और बुध के कारण जितनी भी चीज़ें होती हैं, बिजनेस हो गया, व्यापार हो गया, या किसी से बात करना हो गया, किसी के साथ रिलेशन को मेंटेन करना हो गया, वो सारी चीज़ें आपकी इम्प्रूव होती हैं। ये मछली को जब हम भोजन देते हैं तो मछली को भोजन देने से क्या होता है? मछली को भोजन देने से होता यह है कि मछली को आपने देखा होगा कि मछलियों के अंदर बहुत ज़्यादा स्थिरता होती है, अस्थिरता। मछली जो है बहुत ज़्यादा अस्थिर होती है। यानी अस्थिरता यानी जो आपके मन की अस्थिरता है, आपके ब्रेन की जो अस्थिरता है। आपको ये समझ नहीं आ रहा कि मैं कौन को, जो बुद्धि है आपकी वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं करती। आपका जो मन है वो हर टाइम अस्थिर रहता है, यानी कोई भी एक सोच आप प्रॉपर तरीके से बना नहीं पाते हैं, किसी भी काम को आप एक तरीके से कर नहीं पाते हैं, किसी भी काम के बारे में आप क्लियर तरीके से सोच नहीं पाते हैं। तो जब भी ये चीज़ें होती हैं तो समझ लीजिए कि अगर आप मछली की सेवा करते हैं, मछली को अगर फीड करते हैं तो आपके जो मन की जो अस्थिरता है, जो दिमाग की जो अस्थिरता है वो खत्म होती है। यानी मछली को अगर हम फीड करते हैं तो एक तो हमारा मून अच्छा होता है, दूसरा हमारा शनि अच्छा होता है। तो मछली को अगर हम भोजन खिलाते हैं, खाना खिलाते हैं तो हमारे मन के अंदर, हमारी बुद्धि के अंदर स्थिरता आती है, कामनेस आती है और उसके बाद जो हमारा दिमाग है, जो हमारा मन है वो सही तरीके से काम करता है और उससे हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। और नींद की अगर आपको प्रॉब्लम है तो मछली को अगर आप भोजन देते हैं, मछली को अगर आप खाना खिलाते हैं तो नींद की प्रॉब्लम भी आपकी ठीक हो सकती है। तो दोस्तों, आज मैंने आपको ये बताया कि पशु और पक्षियों को अगर आप भोजन डालते हैं तो उससे आपको क्या क्या फ़ायदा हो सकता है। और अगर आप भी जानना चाहते हैं अपने बारे में कि आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए अपने ग्रहों के अकॉर्डिंग, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनली हमसे मिलना चाहें तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू हमें मेल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और गाइज आप हमसे बात भी कर सकते हैं। सो गाइज, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय एंड टेक केयर।